दोस्तों, सर्दियों में हर घर में अदरक का इस्तेमाल किया जाता है। चाय में अदरक और तमाम सब्जियों का स्वाद बढ़ाने के लिए इसे यूज किया जाता है। तमाम लोग सूखी अदरक के पाउडर यानी सोंठ का इस्तेमाल सर्दियों के लड्डू बनाने के लिए करते हैं। इसके अलावा सर्दी जुकाम और खांसी जैसी सीजनल हेल्थ प्रॉब्लम्स के दौरान भी अदरक के रस को घरेलू नुस्खे के तौर पर लिया जाता है, क्योंकि अदरक में कई औषधीय तत्व पाए जाते हैं। दोस्तों, हाल ही में आयुष मंत्रालय ने भी कफ और सीजनल फ्लू जैसी मौसमी बीमारियों से बचने के लिए अदरक खाने का खास तरीका बताया है। आयुष मंत्रालय ने सोशल मीडिया पेज पर अदरक पाक यानी कि अदरक की बर्फी बनाकर खाने की सलाह दी गई है। साथ ही इसके अन्य फायदों के बारे में बताते हुए इसे बनाने की सामग्री को भी शेयर किया है। ये आप वहाँ पर जाकर आयुष मंत्रालय की वेबसाइट पर जाकर भी देख सकते हैं, और बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स भी हैं जहाँ से आप इसको तैयार करने की विधि सीख सकते हैं। और इसके अलावा कुछ सावधानियां भी बरतने की वहां पर सलाह दी गई है आपको। आयुष मंत्रालय की ओर से बताई गई अदरक की बर्फी को बनाने के लिए गुड़, अदरक, सौंठ पाउडर, घी, इलायची, दालचीनी, तेज पत्ता, नाग केसर, काली मिर्च, धनिया पाउडर, विदंगा, जीरा, पीपली और विडंग जैसी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। मैं फिर से आपको एक बार बता दूं दोस्तों, आप वहां पर जाकर आयुष मंत्रालय की वेबसाइट पर जाकर इसकी विधि देख सकते हैं, या फिर बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर बहुत सारा ऐसी वीडियोस आपको मिल जाएंगी जहां से आप इसको बनाना देख सकते हैं। दोस्तों, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं? मंत्रालय की ओर से अदरक पाक को काफ़ी स्वादिष्ट होने के साथ साथ कई समस्याओं को दूर करने वाला बताया है। इसे खाने से पाचन शक्ति बेहतर होती है और भूख बढ़ती है। इसके अलावा सर्दी जुकाम और खांसी के अलावा गले में दर्द, खराश जैसी परेशानियों को दूर करने के लिए भी ये बर्फी अच्छा खासा काम करती है। जो लोग अदरक पसंद नहीं करते वे इस स्वादिष्ट बर्फी के रूप में इसके गुणों का लाभ आसानी से ले सकते हैं। इसको खाते हुए बहुत सारी सावधानियां भी बरतनी जरूरी होती है, नहीं तो ये फायदे की बजाय नुकसान पहुंचाना बिल्कुल भी देरी नहीं करेगी और आपको नुकसान पहुंचाएगी। अदरक की तासीर काफ़ी गर्म होती है, इसलिए इसे खाने में थोड़ी सी सावधानी बरतें, वरना आपकी सेहत को नुकसान पहुंच जाएगा। मंत्रालय की तरफ से भी इस बर्फी को खाने के लिए कुछ सुझाव दिए गए हैं। इसके अनुसार अदरक पाक को खाली पेट न खाने की सलाह दी गई है। साथ ही इसे एसिड पेप्टिक डिसऑर्डर के दौरान नहीं खाना चाहिए। आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। आप भी सर्दियों में अपने घर पर अदरक पाक तैयार कर सकते हैं और कफ और कोल्ड जैसी बीमारियों से बच सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।